السلام علیکم. ٹی ایچ ایس سپر یونیورسٹی کے الیکٹریکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کی نیٹ لیکچر سیریز میں پاور ڈسٹریبیوشن یوٹیلائزیشن کا تیسرا لیکچر ہے. اس لیکچر میں وی ول ڈسکس اباؤٹ دی لائن کنڈکٹرز اینڈ دی ریمیننگ میکینیکل کمپوننٹس آف دی اوور ہیڈ لائنز. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ بات کریں گے ڈفرینٹ ٹائپ آف اسٹرکچرز دیٹ آر بیسڈ آن دا ٹائپ آف کنیکشنز. اب ہم سب سے پہلے بات کرتے ہیں اگر لائن کنڈکٹرز کی, تو لائن کنڈکٹرز کی کو سلیکٹ کرنے سے پہلے ان کی کچھ نہ کچھ پراپرٹیز جاننا ضروری ہوتا ہے. لائن کنڈکٹر کے لیے سب سے امپورٹنٹ پراپرٹی جو ہوتی ہے اس کی وہ ہونی چاہیے لو ریزسٹیویٹی. آبویسلی اگر اس کی لو ریزسٹیویٹی ہوگی دیٹ ول مین دیٹ اٹ ول ہیو اے ہائی کنڈکٹیویٹی, اور جب اس کی ہائی کنڈکٹیویٹی ہوگی تو وہ زیادہ سے زیادہ کرنٹ کو اپنے پاس سے کنڈکٹ کرے گا. دین امپورٹنٹ پراپرٹی دیٹ دیز لائن کنڈکٹرز شوڈ ہیو is that they should have high mechanical strength, that is high tensile strength. بڑے آرام سے یہ ٹوٹ نہ جائے, mechanical loads کو withstand کرے, اور ایسا نہ ہو کہ تھوڑی سی بارش ہو یا برف پڑے تو اس کی وجہ سے یہ لائنز ہماری ٹوٹ جائیں, یا ونڈوز کی وجہ سے لائنز ہماری ٹوٹ جائیں. مطلب اتنا ہونا چاہیے کہ لائن جتنے ٹائم کے لیے ہم نے بچھائی ہے اتنے ٹائم کو کیری کر سکے, اتنے ٹائم تک چل سکے. دین دا تھرڈ امپورٹنٹ پوائنٹ از اٹ شوڈ بی کروجن فری. مطلب انوائرمنٹ سے ریئیکٹ کر کے ایسا نہ ہو کہ اس کی پراپرٹیز چینج ہونا اسٹارٹ ہو جائے, خراب ہونا اسٹارٹ ہو جائے, بہت زیادہ ہمیں مینٹیننس کرنی پڑے, ہر کچھ ٹائم میں آ کے پینٹ کرنا پڑے یا ایسی چیزیں کرنی پڑے. تو اس لیے اگلی چیز ہمارے پاس کروجن فری بھی ہونی چاہیے. چوتھا پوائنٹ جو ہمارے پاس آتا ہے وہ اس کا ویٹ. آبویسلی جتنے زیادہ بھاری ہمارے پاس ایک لائن کنڈکٹرز ہوں گے اتنا زیادہ ہمارے پاس بھاری ہمارے پولز ہوں گے, اسی کے حساب سے ہمارے انسولیٹرز ہوں گے, اور ڈفرینٹ اور مٹیریلز جو کہ پولز پہ لگے ہوتے ہیں وہ بھی اسی حساب سے مہنگے ہوتے چلے جائیں گے. مطلب بھاری ہوتے چلے جائیں گے تو آبویسلی مہنگے ہوتے چلیں گے. دین اندر پراپرٹی دیٹ کمز از اٹ شوڈ بی چیپ. آبویسلی ہم لوگ کاسٹ کٹ کرنا چاہتے ہیں, تو جتنا زیادہ چیپ مٹیریل ہمارے لیے یوز کر سکتے ہیں ہم دیٹ از بیٹر فار اس, جو کہ ہمارے لیے ہر کام کو سکسیزفلی پل آف بھی کرتے ہیں. مطلب ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگ کوئی بھی سستا مٹیریل چوز کر کے ادھر لگا دیں اور اس مٹیریل کی وجہ سے فالٹس آتے رہیں اور ایونچولی ہماری کاسٹ انکریز ہوتی رہے, پھر ڈسٹرپشن اتنی ہے جس کی وجہ سے کسٹمرس کی اوور آل کاسٹ اور سیٹسفیکشن پہ افیکٹ پڑتا رہے. اب اس کے بعد ہمارے پاس اگلی چیز آتی ہے کہ اس کا وولٹیج ڈراپ جو ہے اٹ شوڈ بی لو. وولٹیج ڈراپ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں ہم آئی آر سے, جبکہ پاور لاس بھی اس کا, جب وولٹیج ڈراپ کم ہوگا تو آبویسلی اس کا پاور ڈراپ بھی کم ہوگا. پاور ڈراپ کو دیا جاتا ہے آئی اسکوائر آر سے. یہی وجہ ہے کہ ہم اس میں ہائی کنڈکٹیویٹی چاہتے ہیں. ہائی کنڈکٹیویٹی ہوگی تو کرنٹ ہمارے پاس زیادہ رہے گا, اور وولٹیج ہمارے پاس زیادہ رہے گی, کرنٹ ہمارے پاس زیادہ رہے گا, اس وجہ سے ہمارے پاس لاسز کم سے کم ہوں گے. اس کے علاوہ یہ فلیکسیبل بھی ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک ہی لینتھ میں وائر کو لے کے آ کے سیدھا سیدھا آپ نے رکھ دیا, فلیکسیبل نہیں ہے تو سیگ نہیں آ پا رہا ہے اس کے سے, وائر بڑے آرام سے ٹوٹ جائے. وائر سیگ سے مراد وہ چیز ہوتی ہے کہ اکثر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہماری وائرز میں جو ہے ایک جھول آ رہا ہوتا ہے, اس جھول کو ہم بیسکلی سیگ کہتے ہیں. تو اب جتنا زیادہ مٹیریل ہمارا فلیکسیبل ہوگا, جتنا ہمارے پاس کنڈکٹر فلیکسیبل ہوگا, اتنے آرام سے ہم وہ جھول دے سکتے ہیں. اگر ہمارا کنڈکٹر فلیکسیبل نہیں ہوا تو وہ جھول نہیں آئے گا, اور جھول لانے کے چکر میں کنڈکٹر ٹوٹ جائے گا یا نیچے گر جائے گا. تو اس لیے ہمارے پاس کنڈکٹر فلیکسیبل ہونا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے بعد اگر ہم بات کریں ڈفرنٹ ٹائپ آف کنڈکٹرس کی, سو وی ہیو فور ڈفرنٹ ٹائپ آف کنڈکٹرس دیٹ وی کین دیٹ وی یوز کامنلی فار ایز لائن کنڈکٹرس. کاپر ہے, الومینیم ہے, اے سی ایس آر ہے, اور کیلوینائزڈ سٹیل ہے. اگر ہم بات کریں سب سے پہلے کاپر کی, تو کاپر is known as one of the best conductors or wires ke liye, line conductors ke liye it is an ideal conductor. It has a pretty high tensile strength as well as pretty good electrical conductivity, and it doesn't require a lot of maintenance, and it also has a high scrap value. To jab khatam bhi ho jata hai to bhi ye bahut zyada mehanga ja sakta hai, cost recover kar sakta hai. لیکن دا نگیٹو پوائنٹ ہمارے پاس ایک صرف اس کا یہ ہے کہ کاپر از اے لٹل ایکسپینسو. اس کی وجہ سے اکثر لوگ کاپر کی ایڈوکیسی نہیں کرتے اور کاپر کو سپورٹ نہیں کرتے. اس کی زندہ مثال ہمارے پاس ہمارے کراچی کا انفراسٹرکچر ہے, جہاں کاپر کے بجائے موسٹلی ایلومینیم استعمال کیا جاتا رہا ہے. اب ہم بات کریں اس کے بعد ایلومینیم کنڈکٹرز کی, تو ایلومینیم کاپر کے بعد اگر میرے کو مٹیریل چوز کرنا ہے تو ایلومینیم از دیٹ مٹیریل. اس کی کنڈکٹیویٹی لیس ہے, آلموسٹ 2/3 ہے کاپر کی, اور بٹ اتنا ویٹ اس کا کاپر سے کم ہے کہ اس کے لیے اسٹرکچر ہمارے پاس وہ بھی پھر جو لگتا ہے وہ چیپ لگتا ہے, آلموسٹ 1/3 ہے کاپر کے. لیکن اس کا پھر اگلی چیز یہ ہے کہ اس کی ٹینسائل اسٹرینتھ تھوڑی کم ہے. اس کی ٹینسائل اسٹرینتھ کی وجہ سے اس پہ زیادہ سیگ نہیں دے سکتے, سیگ دیتے ہیں تو یہ آرام سے ویک ہو کے گر جاتی ہے, اور کوئی برف ہو یا بارش ہو تو یہ وائر سب سے پہلے
गिरी हुई होती है। इसके बाद इसका अगला फ़ायदा ये है कि ये बहुत ज़्यादा चीप भी होता है। फिर कॉपर को एलुमिनियम को बहुत ज़्यादा डिफरेंट टाइप्स के हिसाब से यूज़ किया जाता है, जिसमें इसको किसी न किसी तरीके से कोट कर दिया जाता है। इसमें चार कॉमन टाइप्स हैं, ऑल एलुमिनियम कंडक्टर्स जिसमें सारे के सारे एलुमिनियम बेस्ड कंडक्टर्स हैं, देन द अदर टाइप दैट इज प्रीटी कॉमन इज ACSR, दैट इज एलुमिनियम कंडक्टर्स एंड स्टील रीइंफोर्सिंग के ऊपर, इसके ऊपर स्टील की कोटिंग कर दी जाती है। इसके अलावा एलुमिनियम अलॉय कंडक्टर्स जिसमें फिर एलुमिनियम अलॉयज की उसमें कोटिंग कर दी जाती है। उसके बाद आता है एलुमिनियम कंडक्टर्स अलॉय रीइंफोर्स्ड, तो ऑब्वियसली इनको रीइंफोर्स का मतलब है ऊपर एक और लेयर इनको रीइंफोर्स्ड अलॉयज की होती है, जिसकी वजह से ये आराम से टूट नहीं सकते। अगर हम एलुमिनियम आगे आगे बात करें ACSR की, तो ACSR एट टाइम्स हम लोग ये एलुमिनियम कंडक्टर्स कभी कभार हमारे पास सूटेबल नहीं होते या कहीं अवेलेबल नहीं होते तो हम ACSR पे जाते हैं। ACSR का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसके ऊपर गैल्वेनाइज स्टील का एक हम लोगों ने कोर चढ़ाया हुआ होता है, जिसकी वजह से क्रोजन नहीं होती। क्रोजन नहीं होने का मतलब कि इतना आराम से एलुमिनियम एनवायरमेंट से रिएक्ट नहीं करता और इतना आराम से ख़राब नहीं होता। प्लस इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ भी रिलेटिवली बढ़ जाती है। टेंसाइल स्ट्रेंथ तो बढ़ जाती है, लेकिन ACSR में इसकी फ्लेक्सिबिलिटी रिलेटिवली एलुमिनियम के मुकाबले में कम हो जाती है। ये एक सिंपल ACSR का स्ट्रेंथ है, जिसके ऊपर अगर आप देखें तो ऊपर से स्टील को रीइंफोर्स किया हुआ है, अंदर सारा एलुमिनियम कंडक्टर। इसके बाद बात करें हमारे पास तीसरी टाइप जो आती है, वो आती है गैल्वेनाइज स्टील की। अब गैल्वेनाइज स्टील में सबसे बड़ा फायदा हमारे पास ये है कि गैल्वेनाइज स्टील की टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसका नुकसान हमारे पास, और जब टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो ये बहुत ज़्यादा लंबे अरसे के लिए यूज़ भी किया जा सकता है, और स्टील है तो स्टील क्रोजन से इतने आराम से रिएक्ट नहीं करती, तो क्रोजन इतने आराम से नहीं होता उसे, तो इस तरह से इसको बचाया भी जा सकता है ज़्यादा। लेकिन इसका एक हमारे पास नुकसान सबसे बड़ा ये है कि फ्लेक्सिबल नहीं होता, गैल्वेनाइज स्टील इतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता नहीं है। तो इसको हम लोग यूजुअली रूरल एरियाज़ में रखते हैं, जहाँ पर हम लोगों ने कॉस्ट को बहुत ज़्यादा कट करना होता है, और जहाँ पे अक्सर आपका एक एक जगह से, फॉर एग्जांपल एक घर से अगले घर में कोई आधा किलोमीटर तक का फासला होता है, बहुत ज़्यादा आपके पास यूज़र्स मौजूद नहीं होते, ऐसी जगहों पे जाके आप इसको लगा देते हैं। सबसे कॉमन जो गैल्वेनाइज स्टील यूज़ होता है वो दो तरह के वायर्स में यूज़ होता है, वो होता है अर्थ वायर के लिए या स्टे वायर के लिए। स्टे वायर गाय वायर का मैंने आपको बताया था, स्टे वायर एक गाय वायर ऐसी वायर है कि जो किसी पोल को सपोर्ट करने के लिए यूज़ की जाती है। अक्सर हमने देखा होगा कि गली के कोने पे अगर पोल लगा हुआ तो उसके रोकने के लिए, मतलब उसके कोने पे एक साइड पे एक वायर आके नीचे ज़मीन पे दफन होती है, उस वायर को स्टे वायर कहा जाता है। वो वायर सिर्फ और सिर्फ उस पोल को मैकेनिक मतलब इरेक्ट रखने के लिए रखी जाती है, ताकि ऐसा ना हो कि पोल पड़े आराम से गिर जाए। और यूजुअली वो वायर जो है वो गैल्वेनाइज स्टील की रखी जाती है, उसके साथ हमने लास्ट टाइम देखा था एक एग इंसुलेटर या फिर स्टे इंसुलेटर उसके बीच में लगा दिया जाता है, ताकि कोई करंट की लीकेज भी उस वायर में। इसके अलावा जो दूसरे कंपोनेंट्स जो मैकेनिकल कंपोनेंट्स यूज़ किए जाते हैं किसी भी ओवरहेड इंफ्रास्ट्रक्चर में, वो कुछ ऐसे हैं, क्रॉस आर्म्स यूज़ होते हैं। क्रॉस आर्म्स यूजली अगर हमने देखा होगा कि पोल के कोने पे एक टेढ़ी सी शेप में एक रॉड लगी हुई होती है, उसे क्रॉस आर्म कहा जाता है। वो बेसिकली क्रॉस आर्म जो है बेसिकली अगर पोल के साथ कोई एक रॉड निकली हुई है जिसपे हम लोगों ने कंडक्टर्स इंसुलेटर्स लगाए हुए हैं, कंडक्टर वहाँ से पास हो रहा है, उसको पोल से के साथ सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए क्रॉस आर्म को यूज़ किया जाता है। इसके अलावा फिर हम लोग अर्थ वायर यूज़ करते हैं, जो कि यूजुअली अर्थ और लाइटिंग से प्रोवाइड कर बचाने के लिए यूज़ की जाती है। देन वी हैव अ गार्ड वायर। गार्ड वायर यूजुअली ऐसे पोल्स के साथ यूज़ होती है कि जिनके आस या पास जिनके आस पास से टेली कम्युनिकेशन वायर्स जा रही हो, तो उससे ऐसे फ्रिक्वेंसी का इफेक्ट ना आए, वैसे हम वहाँ पर गार्ड वायर यूज़ करते हैं। फिर आते हैं बर्ड गार्ड्स। बर्ड गार्ड्स अक्सर ऐसा होता है कि परिंदे आके वायर से बैठ जाते हैं, झूलना स्टार्ट कर देते हैं, तो उस चीज़ को रखने के लिए हम लोग बर्ड गार्ड्स को लगाते हैं, ताकि उन बर्ड गार्ड से हमारे पास कोई फ्लैश ओवर ना हो, कोई परिंदा ना मरे, और ओवरऑल हमारे पास कोई वायर्स को भी या इंसुलेटर्स को भी या फिर जितने हमारे कनेक्शन हैं कोने में उन सारे कनेक्शन को कोई नुकसान ना पहुँचे। फिर हमारे पास एक और चीज़ आती है फेस प्लेट्स, क्योंकि हमें पता है कि हमारे पास जो इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन होती है वो यूजुअली एक से ज़्यादा फेजेस में की जाती है, तो हर फेस को मार्क करने के लिए हम लोगों ने पोल्स पे वायर्स के साथ साथ फेस प्लेट्स लगाई होती हैं, ताकि पता रहे कौन सी वायर किस फेस के हिसाब से चल रही है। इसके अलावा डेंजर प्लेट्स आती हैं कि फॉर एग्जांपल अगर कहीं पे आपने पब्लिक को आने से रोकना है कि भाई यहाँ के हाथ ना लगाओ, उस जगह पे हम डेंजर प्लेट्स को
पे लगा देते हैं। अब इन सबको भी मटेरियल और ऐसी चीज़ होनी चाहिए कि एक तो ये इलेक्ट्रिसिटी की वजह से कोई लीकेज ना हो, लीकेज होने के साथ साथ ज़्यादा मेंटेनेंस हमको ना करनी पड़े सारे का सारा, क्योंकि ये मिसेलेनियस प्रोडक्ट है। तो एक दफ़ा ये लग जाए तो ये पक्का लग जाए, ऐसा ना हो कि बार बार हमें किसी वजह से इनको चेंज करना पड़ रहा। अब अगर हम इसको अगर हम अंडरग्राउंड सिस्टम से कंपेयर करने की कोशिश करें तो ओवरहेड सिस्टम और अंडरग्राउंड सिस्टम में क्या फ़र्क है कि ओवरहेड सिस्टम हमारे पास सारा का सारा ज़मीन से ऊपर चल रहा है, पोल्स हमारे पास चाहिए होते हैं, सही वायर्स हमको बड़ी बड़ी चाहिए होती हैं, इंसुलेटर्स हमको चाहिए, इसके अलावा बहुत सारी डेंजर प्लेट्स चाहिए जो कि अंडरग्राउंड सिस्टम में इन सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती। अंडरग्राउंड सिस्टम में हम लोग करते क्या है कि अंडरग्राउंड सिस्टम में सबसे कॉमन चीज़ हमको चाहिए होती है, वो चाहिए होती है हैवी इंसुलेशन। जितना ज़्यादा हमने बड़ी वायर लगानी है उसके हिसाब से उतनी ज़्यादा हमें इंसुलेटेड वायर्स चाहिए होती हैं। तो यहाँ पे हमारे पास कॉस्ट इंक्रीज हो जाती है, जबकि पोल्स और एरिया पोल्स की, क्रॉस आर्म्स की, इंसुलेटर की, इनकी कॉस्ट एलिमिनेट हो जाती है। तो यूजुअली जो अंडरग्राउंड सिस्टम है इसकी इनिशियल कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। और अंडरग्राउंड सिस्टम की अगर हम बात करें तो अंडरग्राउंड सिस्टम में हमारे पास फिर जो कॉमन हैजर्ड्स हैं वो भी सारे के सारे ख़त्म हो जाते हैं कि वायर गिरने की वजह से कहीं करंट लग गया या लीकेज आ गया जिसकी वजह से लोगों को करंट लगना स्टार्ट हो गया। अब अंडरग्राउंड सिस्टम में बेसिकली करते क्या है कि अर्थ से थोड़ा सा नीचे जाके ज़मीन को टेक करके हम वायर्स को वहाँ दफना देते हैं। वायर्स को दफनाने के भी एक से ज़्यादा तरीके मौजूद होते हैं। कभी कभी सीधा सीधा वायर्स को एज इट इज़ जाके दफना दिया जाता है। अच्छा, अब यहाँ पे जो कंडक्टर वायर्स यूज़ हो रही हैं, कंडक्टर्स जो यूज़ हो रहे हैं, ये हमारे पास ओवरहेड की तरह से नेकेड कंडक्टर्स यूज़ नहीं किए जा रहे हैं। यहाँ पे हम लोग जो कंडक्टर्स यूज़ करते हैं वो हैवीली गार्डेड और हैवीली इंसुलेटेड होते हैं। इतनी ज़्यादा इंसुलेशन होती है कि बहुत ज़्यादा थिक सी एक वायर बनी हुई होती है जो कि नीचे अंडरग्राउंड केबल्स में लगाई जाती है। यूजुअली हमारे पास पाकिस्तान में इतनी अंडरग्राउंड केबल्स यूज़ की जाती हैं तो ESTके लिए यूज़ की जाती हैं या फिर ST वायर्स के लिए यूज़ की जाती हैं। ESTसारी की सारी जो ट्रांसमिशन साइन की वोल्टेजेस हैं वो सारी की सारी उसमें यूज़ की जाती हैं, या HT11 के भी या उसके आसपास के वोल्टेजेस के लिए यूज़ की जाती है। बहुत कम ऐसे इंस्टेंसेस हैं जहाँ पे इसे डिस्ट्रीब्यूशन में सेकेंडरी मतलब यूटिलाइजेशन की तरफ लाते हुए यूज़ किया जाता हो। अब अंडरग्राउंड सिस्टम में हमारे पास सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है? अंडरग्राउंड सिस्टम में हमारे पास जो जितने भी एटमोसफेयरिक इफेक्ट्स हैं वो सारे के सारे ख़त्म हो जाते हैं। जमीन के आंधी की वजह से वायर टूट गई, या बारिश की वजह से वायर टूट गई, या परिंदों ने आके वायर तोड़ दिए, या किसी वजह से वायर बड़े आराम से रिएक्ट कर गया और ख़त्म हो गया। लेकिन अंडरग्राउंड सिस्टम में हमारे पास सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? सबसे बड़ा प्रॉब्लम है फॉल्ट डिटेक्टर। हमारा सारा का सारा सिस्टम अंडरग्राउंड हो गया, हमने कुछ भी नहीं किया, वायर को लिया, अंडरग्राउंड दफन कर दिया। अब दफन करने के भी 3 या 4 तरीके। सबसे पहला तरीका ये है कि हमने वायर को एज इट इज़ डाल दिया अंडरग्राउंड और डिग किया ज़मीन में और उसके ऊपर मट्टी ढक के काम खत्म कर दिया। सेकंड चीज़ है हमारे पास टनलिंग करना, प्रॉपर टनल्स बनाना वायर के लिए और उन टनल्स में वायर को पुट करके रख देना प्रॉपर। जबकि तीसरा हमारे पास एरिया ये होता है कि हमारे पास जितने भी सीवेज या वाटर के जितने भी टनल्स हैं उनको यूज़ करें और उनमें साथ साथ इन वायर्स को लगा दें, क्योंकि वायर्स हैवीली इंसुलेटेड होती हैं तो करंट लीकेज का बहुत ही कम चांस होता है। तो इस तरह से इन ट्रिक्स को भी यूज़ किया जा सकता है। अब जितना भी अंडरग्राउंड सिस्टम में सबसे बड़ा प्रॉब्लम होती है कि अंडरग्राउंड सिस्टम में हमें फॉल्ट डिटेक्ट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। अब अंडरग्राउंड सिस्टम में फॉल्ट डिटेक्ट करने में प्रॉब्लम कैसे हो सकती है कि अंडरग्राउंड सिस्टम में अगर हम फॉल्ट अगर हमने गलत फॉल्ट डिटेक्ट किया, जैसे ओवरहेड सिस्टम में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, फॉल्ट कहीं आया है किसी पॉइंट पे, आपने जाके चेक किया, आपके पास सारा का सारा आपके पास अप्रोच है वायर पे गए, आपने के चेक किया फॉल्ट कहाँ पे और उस एरिया को एलिमिनेट किया और ठीक किया, बाकियों को काम खत्म हो गया। लेकिन अंडरग्राउंड सिस्टम में आपने डिग इन करना है, आपने खोदनी है उस जगह, तो आप उस तक प्रॉपर जगह को जब तक आइडेंटिफाई नहीं करोगे आप डिगिंग स्टार्ट नहीं करोगे। तो अंडरग्राउंड सिस्टम में जब भी फॉल्ट्स आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम हो जाते हैं। लेकिन अंडरग्राउंड सिस्टम में फॉल्ट ओवरहेड सिस्टम के मुकाबले में बहुत ज़्यादा कम आते हैं। इस चीज़ को हम डिटेल में सेमेस्टर के एंड में जब हम जा रहे होंगे तो अंडरग्राउंड सिस्टम्स के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे कि अंडरग्राउंड सिस्टम में बेसिकली क्या क्या वायर में यूज़ होते हैं और किस तरह से उन चीज़ों को रखा। अभी खाली एक छोटा सा कंपैरिजन है ओवरहेड लाइंस का और अंडरग्राउंड लाइंस का, किसमें क्या फ़ायदा है। ओवरहेड लाइन बेसिकली हमारे पास ग्राउंड से ऊपर बिछाई जाती हैं, तो इनका सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि पब्लिक लाइफ में ये बहुत ज़्यादा इंडल्ज करती हैं, चलते फिरते आपको पोल दिख रहे होते हैं। कभी कभार ऐसा भी हुआ होता है, जैसे पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा मिसालें मिलती हैं कि लोगों ने घरों में पोल ले दिए होते हैं अगर कब्जा कर रहे हो, तो किसी न किसी वजह से प्रॉब्लम आ जाती है। लेकिन अंडरग्राउंड सिस्टम में ऐसा कुछ होता ही नहीं, दिखता ही नहीं सिस्टम, तो जगह पे आपको कोई प्रॉब्लम पड़ता ही नहीं, कुछ दिखता ही नहीं, तो किसी तरह की इंटेलिजेंस नहीं आती ह्यूमन लाइफ में। ओवरहेड लाइंस जबकि एट टाइम्स अगर कहा जाए तो शहर की खूबसूरती को भी ख़राब करती हैं, अंडरग्राउंड सिस्टम में ऐसा कोई प्रॉब्लम ही नहीं होता। प्लस फिर ओवरहेड सिस्टम में थोड़ा एडवांटेज ये है कि इनका रिपेयर और एक्सटेंशन बहुत ईजी है।
फॉर एग्जाम्पल कुछ टाइम बाद आपने 10 एक नया एरिया आबाद हुआ, वहाँ पे अभी 4 यूजर्स हैं, 4 घर हैं, और कुछ टाइम बाद वहाँ पे 6 यूजर्स ने और आना है, तो आपने ओवरहेड सिस्टम उधर इसलिए प्रेफर करोगे कि आपको पता है कि जब भी 6 यूजर्स आएंगे आप उस सिस्टम को एक्सटेंड करके उनको इलेक्ट्रिसिटी दे सकते हो। लेकिन अंडरग्राउंड सिस्टम में एक्सटेंशन बहुत मुश्किल है, एक्सटेंशन के लिए ऑलमोस्ट नई इंस्टॉलमेंट जितना ही पैसा लग जाता है बल्कि उससे भी ज़्यादा पैसा भी लग सकता है। सेम गोस फॉर द रिपेयर। इसके अलावा मेंटेनेंस कॉस्ट जो ओवरहेड सिस्टम की बहुत ज़्यादा है, अंडरग्राउंड सिस्टम की लो है, क्योंकि अंडरग्राउंड सिस्टम मेंटेनेंस मांगता ही नहीं, ओवरहेड सिस्टम अच्छी खासी मेंटेनेंस मांगता है। इंसुलेशन चेक करो, इंसुलेटर चेक करो, इंसुलेटर सही है कि नहीं सही है, पोल चेक करो, पोल के अलावा इतने सारे और इक्विपमेंट्स हैं, वायर्स हैं, मतलब गार्ड वायर्स हैं, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको आप बार बार चेक करते हो। प्लस जो अंडर ओवरहेड केबल है वो अक्सर हमारी कम्युनिकेशन से भी प्रॉब्लम करता है, कम्युनिकेशन या फिर ट्रांसपोर्ट सिस्टम से, कम्युनिकेशन सिस्टम और ट्रांसपोर्ट सिस्टम दोनों से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में रहता है अंडरग्राउंड सिस्टम का, इस पर कोई इफेक्ट। ओवरहेड सिस्टम जो है हमारे पास, इट कैन यूजुअली वर्क, इट कैन यूजुअली गो अप टू अराउंड 400 KV, जबकि अंडरग्राउंड सिस्टम जो है हमारा 66 KV तक जाता है, क्योंकि जितना ज़्यादा सिस्टम आप बड़ा करते रहेंगे उतनी ज़्यादा आपको इंसुलेशन और ज़्यादा देनी पड़ेगी, और जितनी ज़्यादा इंसुलेशन देंगे उतना ज़्यादा आपका कॉस्ट बढ़ती चली जाएगी। फिर ओवरहेड सिस्टम में बहुत सारी और ज़्यादा चीज़ें लगानी पड़ती हैं कि आपको लाइटिंग से भी बचना है, अर्थिंग भी लगानी है प्रॉपर, अंडरग्राउंड सिस्टम में आपको सारी चीज़ें नहीं करनी पड़ती। ओवरहेड सिस्टम में फॉल्ट बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट आते हैं, क्योंकि ह्यूमन एरर भी बहुत ज़्यादा हो सकता है या एटमॉस्फेरिक मतलब नेचर की वजह से भी बहुत ज़्यादा फॉल्ट डाल सकते हैं, लेकिन अंडरग्राउंड सिस्टम में चीज़ें कम होती हैं। ओवरहेड सिस्टम की इनिशियल कॉस्ट हाई तो होती है, लेकिन अंडरग्राउंड सिस्टम के मुकाबले में बहुत कम होती है। प्लस ओवरहेड सिस्टम बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, फ्लेक्सिबल से एक्सपेंशन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इजी, अंडरग्राउंड सिस्टम हमारा फ्लेक्सिबल नहीं है, एक दफ़ा जितना इंस्टॉल हो गया वी हैव टू गो ऑन विद इट। अब अगर हम बात करें अगले टॉपिक्स की तरफ आएँ, तो अगले टॉपिक से पहले हम लोगों ने पहले दो चीज़ों के बारे में देखा। हमारे पास दो बड़ी कॉमन सी चीज़ें होती हैं जिनका नाम हम लोगों ने अक्सर सुना होगा, फीडर, फीडर ट्रिप करिए। ओके, फीडर होता क्या बेसिकली फीडर इलेक्ट्रिसिटी को एक पॉइंट से अगले पॉइंट तक, जो इलेक्ट्रिसिटी को मतलब एक पॉइंट से अगले पॉइंट तक जो पावर सप्लाई करे उस चीज़ को फीडर कहा जाता है। फीडर मतलब फीड करा रहे, जो एक पॉइंट से अगले पॉइंट तक इलेक्ट्रिसिटी को फीड करा दे विदाउट बीइंग टैप्ड एट एनी पॉइंट, इसको हम फीडर कहते हैं। सही, तो अब फीडर जो है, क्योंकि फीडर हमको बीच में टैप नहीं कर रहे हैं, उससे इलेक्ट्रिसिटी नहीं ले रहे, तो फीडर की क्वालिटी क्या होती है कि स्टार्टिंग पॉइंट एंडिंग पॉइंट के दरमियान करंट सेम रहता है, किसी ने टैप किया नहीं तो जितना करंट जा रहा है लॉसेस के अलावा बाकी सारा का सारा करंट ऑलमोस्ट सेम रहना चाहिए, तो बहुत माइन्यूट सा चेंज आना चाहिए। इसके अलावा बस दूसरी चीज़ आती है, दैट इज डिस्ट्रीब्यूटर। अब डिस्ट्रीब्यूटर में हमारा फर्क क्या है डिस्ट्रीब्यूटर और फीडर का, कि फीडर को हम लोगों ने बोला कि एक पॉइंट से अगले पॉइंट तक ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहा है विदाउट बीइंग टैप्ड। डिस्ट्रीब्यूटर एक पॉइंट से अगले पॉइंट तक इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन बीच बीच में टैप करते रहते हैं हम कस्टमर्स, कंज्यूमर्स को। जहाँ हमारे पास कोई कस्टमर आता है, कोई कंज्यूमर आता है, हम उसको टैप करके इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर देते हैं। तो अब डिस्ट्रीब्यूटर के बारे में कह सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर का एक पॉइंट, इनिशियल पॉइंट से एंड पॉइंट तक करंट बहुत ज़्यादा वैरी करेगा, क्योंकि बहुत सारी जगहों पे ये टैप कर दिया गया, जो कि उन जितने भी करंट वहाँ से टैप करके निकले उनके इक्विवेलेंट, उनको ऐड करके उसके इक्विवेलेंट आ जाएगा। अगर हम बात करें अंडरग्राउंड वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की डिविजन की बेस्ड ऑन द स्ट्रक्चर ऑफ इट, तो स्ट्रक्चर ऑफ द कनेक्शन तो हमारे पास तीन डिफरेंट टाइप्स आती हैं, रेडियल इलेक्ट्रिकल पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स एंड द रिंग मेन इलेक्ट्रिकल पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स एंड द नेटवर्क पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स। सबसे पहले बात करते हैं रेडियल पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स की। तो रेडियल पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में हमारे पास होता क्या है, एक सोर्स होती है, उस सोर्स से आप 10 या 12 या जितने भी नंबर ऑफ एंड प्रोडक्ट्स को इलेक्ट्रिसिटी को लीड करा रहे हो। जैसे इस एग्जाम्पल में दिया हुआ, एक हमारे पास पावर जनरेशन है, उस जनरेशन से आपने तीन चार डिफरेंट घरों को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की हुई सिंगल कनेक्शन पे। तो अगर ये कनेक्शन किसी भी वजह से ख़त्म हो जाता है, टूट जाता है, तो आपका इवेंचुअली जो बाकी सारे घर हैं उन घरों को इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिल सकती और वहाँ पे आपके पास फॉल्ट आ जाएगा। ठीक है, सिमिलरली अगर हम उसके फीडर वाली डायग्राम पर आगे देखें तो ये और ज़्यादा सिंपल तरीके से दिख जाएगा कि हमारे पास रेडियो फीडर जो है उनको सबको एक मेन फीडर से इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाती है। अगर उस मेन फीडर में किसी वजह से फॉल्ट आ जाए तो कोई बैकअप पाथ हमारे पास है नहीं और हम इवेंचुअली लॉस में चले जाते हैं कि हमारे पास सारा का सारा सिस्टम पूरा का पूरा ट्रिप कर जाता है। इसकी मिसाल देख लें कि ये एक जनरेटिंग सबस्टेशन के लिए रेडियल फीडर है, देन दैट इज द रेडियल फीडर फॉर द डिस्ट्रीब्यूटर्स, दो रेडियल फीडर्स हैं डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए। अगर इनमें से कोई एक भी फीडर यहाँ पर ख़राब हो जाए तो हमारा एक डिस्ट्रीब्यूटर किसी भी वजह से पूरी की पूरी इलेक्ट्रिसिटी लूज कर जाएगा, कोई इसके पास बैकअप पाथ नहीं है। तो रेडियल सिस्टम में हमारे पास फायदा क्या होता है कि रेडियल सिस्टम में
कॉस्ट बहुत ज़्यादा चीप होती है, क्योंकि आप लोगों ने सिंपल एक कनेक्शन चला रहे हो, एक कनेक्शन चला रहे हो तो ऑब्वियसली उस कनेक्शन के लिए फॉल्ट हमारे पास, कॉस्ट हमारे पास बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। लेकिन हमारे पास नुकसान क्या होता है, नुकसान ही नुकसान है। नुकसान क्या होता है, सबसे पहले कि एक कनेक्शन अगर आपका चला गया तो आपका जितना भी एरिया उससे कनेक्टेड है वो सबका सब बंद हो जाएगा। रेडियल गेम से कॉमन अगर एग्जाम्पल लेनी है तो इसकी एग्जाम्पल ले सकते हैं हमारे घरों का मेन बोर्ड। हमारे घरों का मेन बोर्ड, एक मेन बोर्ड लगा होता है, वो मेन बोर्ड अगर आप बंद कर दो तो सारे के सारे घर की इलेक्ट्रिसिटी बंद हो जाती है। वो बेसिकली मेन बोर्ड जो है हमारा रेडियल का काम कर रहा है। या अक्सर लाइटें जाती हैं, लाइट जाती है तो घर का जनरेटर हम ऑन करते हैं, जनरेटर में मेन बोर्ड से एक वायर आती है, जब जनरेटर ऑन करते हैं तो सारे घर की लाइटें जल जाती हैं, जनरेटर ऑफ करते हैं तो लाइटें बंद हो जाती हैं। जनरेटर से कनेक्शन हमारे पास जा रहा है मेन बोर्ड तक, वो बेसिकली रेडियल कनेक्शन है। जब वो कनेक्शन चल रहा है, सबको लाइट मिल रही है, जो कनेक्शन की वजह से डाउन हो जाता है, बंद हो जाता है, तो वो इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिलती। इसके बाद दूसरा जो हमारे पास मेन एरिया आता है वो है हमारे पास रिंग मेन इलेक्ट्रिकल पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। अब जैसे इस नाम से पता चल रहा है, रिंग मेन इलेक्ट्रिकल पावर डिस्ट्रीब्यूशन में हमारे पास सारी की सारी चीज़ों को, जितने भी कनेक्शन हैं, उनको एक रिंग में कनेक्ट कर दिया जाता है, जैसे इस फिगर में बताया हुआ, एक पूरा लूप लगा दिया जाता है। लूप से फ़ायदा क्या होता है कि हर जगह को एक से ज़्यादा कनेक्शन, एक से ज़्यादा जगह से इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाती है, पर रिडंडेंट पाथ हमारे पास होता है। रिडंडेंट पाथ से मुराद ये कि एक पाथ बंद हो जाए तो अगला पाथ हमारे पास खुला हुआ होता है। इसकी एग्जांपल अगर आपने कुछ लेना है तो घरों, मतलब किसी भी चौरंगी पे चले हो, किसी भी चौरंगी में अगर मैं एक एरिया बंद कर दूं, फिर भी ट्रैफिक फ्लो होना बंद नहीं करती, लोग अगले एरिया से घूम के मेन, मतलब थोड़ा सा रॉन्ग वे लेके अगले एरिया से घूम के ट्रैफिक का फ्लो नहीं तोड़ते और चलते रहते हैं। सिमिलरली यही चीज़ हमारे पास रिंग मेन स्ट्रक्चर में भी गिवन है कि फॉर एग्जाम्पल दो यहाँ से जनरेटर्स हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहे हैं काफ़ी सारे घरों को। किसी भी वजह से कोई एक जनरेटर या किसी भी एक जनरेटर के कनेक्शन भी अगर बंद हो जाए तो किसी भी घर को जो इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है वो मौतल नहीं होगी, थोड़ी देर के लिए कैंसिल होगी, लेकिन फिर वो अगले कनेक्शन से उसको वो मिलना स्टार्ट हो जाएगी। या अगर इस वाली एग्जाम्पल पर आएँ तो देखें तो हर एरिया को कम अज़ कम दो कनेक्शन मिले हुए। किसी भी वजह से अगर एक कनेक्शन आइसोलेट हो जाए, किसी भी वजह से अगर एक कनेक्शन हमारे पास आइसोलेट हो जाए, फॉर एग्जाम्पल मैं सर्विस मेन की बात कर, मतलब मैं इस स्टेशन की बात कर रहा हूँ, सब स्टेशन की, किसी भी वजह से अगर ये वाला सब स्टेशन का ये एरिया डाउन हो गया, फिर भी इसको इस पॉइंट से इलेक्ट्रिसिटी मिल सकती है, या अगर ये एरिया इसका डाउन हो जाए फिर भी इट कैन गेट इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम दिस पॉइंट। तो रिंग मेन में हमारे सबसे बड़ा फायदा क्या है कि हमारे पास रिडंडेंट पाथ आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा रिडंडेंट पाथ आ जाता है। रिडंडेंट पाथ से फायदा क्या होता है कि इलेक्ट्रिसिटी हम लोग बड़े आराम से प्रोवाइड कर सकते हैं एरियाज में विदाउट एनी ब्रेक। लेकिन इसका नुकसान सबसे बड़ा क्या है कि इतने ज़्यादा आप रिडंडेंट पाथ प्रोवाइड कर रहे हो तो आपकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इतने ज़्यादा आपने मतलब कनेक्शंस प्रोवाइड किए हुए हैं तो आपकी कॉस्ट ऑब्वियसली बढ़ जाएगी, कॉस्ट बढ़ेगी तो ओवरऑल सिस्टम एक्सपेंसिव पड़ेगा, तो हर कोई इसको अफोर्ड नहीं कर सकता। इस सिस्टम को यूजुअली हम ऐसी जगह पे लगाते हैं जहाँ पे हमें श्योरिटी हो कि यहाँ पे हम किसी भी तरह से लॉस को बर्दाश्त नहीं कर सकते, हमको हर हाल में कोई ना कोई बैकअप पाथ प्रोवाइड करना है, वहाँ पे हम लोग रिंग मेन सिस्टम्स को लगाते हैं। इसके बाद अगर हम तीसरी बात करें तो हमारे पास आता है आखिरी सिस्टम, आता है नेटवर्क सिस्टम। अब नेटवर्क सिस्टम जो नाम से इस तरह से लग रहा है, पूरा का पूरा कोई नेटवर्क बना होता है चीज़ों का। अब नेटवर्क सिस्टम होता क्या है, बेसिकली बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिस्टम होता है, उसमें किसी भी एक यूज़र को आप एक दो तीन या चार या पाँच, मतलब डिफरेंट नंबर ऑफ पावर सप्लाई से इलेक्ट्रिसिटी उसको प्रोवाइड कर रहे हो। तो कोई भी अगर कोई भी एक एरिया अगर डाउन हो जाए कभी, फिर भी उसको इलेक्ट्रिसिटी कहीं ना कहीं से इवेंचुअली मिलती रहती है। अब इसका सबसे बड़ा फायदा क्या है, इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि ऑब्वियसली रिलायबिलिटी आपके सिस्टम की बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इतना ज़्यादा आपका सिस्टम रिलायबल होता है, इतना ज़्यादा बैकअप पार्ट्स होते हैं कि आपका सिस्टम किसी भी वजह से डाउन नहीं होता। सबसे बड़ा इसका नुकसान क्या होता है, सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि बहुत ज़्यादा ये एक्सपेंसिव होता है। अब इसके यूजेजेस कहाँ पे होते हैं, इसके यूजेजेस बेसिकली सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ किया जाता है ये म्यूनसिपल या फिर डाउनटाउन एरियाज में यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने एग्जाम्पल लेने तो न्यूयॉर्क सिटी में जितना भी सिस्टम है वो नेटवर्क बेस्ड सिस्टम है। इससे फ़ायदा क्या होता है कि किसी भी फीडर की ट्रिप कर जाने की वजह से पूरा का पूरा शहर ट्रिप नहीं करता, बल्कि मेजॉरिटी ऑफ द शहर को इलेक्ट्रिसिटी किसी न किसी तरह से मिलती रहती है। तो इस लेक्चर में भी इतना ही था, इंशाल्लाह अगले लेक्चर में फिर हम लोग पावर के और पावर डिस्ट्रीब्यूशन के और टॉपिक्स को डिस्कस करें। थैंक यू।